क्या आपको भी उंगलियां चटकाने की आदत है? कई लोगों को यह बहुत कूल लगता है, लेकिन जब आप उंगलियां चटकाते हैं तो असल में आपके जोड़ों के अंदर मौजूद छोटे छोटे गैस के बुलबुले दबते और फूटते हैं। हमारे जोड़ों में एक खास लिक्विड होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। उंगली खींचने पर इसमें बुलबुले बनते हैं और उनके फूटने से चट चट की आवाज आती है। अच्छी बात यह है कि रिसर्च के अनुसार इससे गठिया नहीं होता, लेकिन बार बार उंगलियां चटकाने से हाथों की पकड़ कमजोर हो सकती है। और सबसे दिलचस्प बात, ऐसा करने पर दिमाग में डोपामिन रिलीज होता है, जिससे यह आदत बार बार दोहराने का मन करता है। तो अगली बार उंगलियां चटकाने से पहले जरा सोचिएगा।